3 होम्योपैथिक मेडिसिन खांसी के लिए। नंबर 1 ब्राइमिया। अगर प्यास बहुत ज़्यादा है, खांसी सूखी है और बहुत तेज़ है, बोलने पर खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, आपकी तकलीफ़ घटती है अगर आप रिब केज को प्रेस करते हैं तो। नंबर 2 र्यूमेक्स। अगर खांसी करते वक्त इस जगह पर दोनों कॉलर बोन्स के बीच में अगर खिचखिच महसूस हो रही है, पूरी ड्राइनेस है और इरिटेशन स्क्रैचिंग जैसा फील हो रहा है, तो र्यूमेक्स काम करेगी। नंबर 3 एंटमटार्ट। अगर खांसी बलगम वाली है और बलगम चेस्ट में से निकल नहीं रही है खांसी के बाद भी, तो उस केस में आप एंटमटार्ट ले सकते हैं। दिस इज़ डॉक्टर अंकिता हेल्पिंग टू हील। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।